Now let us start relation between linear velocity and angular velocity. Linear velocity is denoted by v, angular velocity is denoted by omega. The relation that we have to prove is v is equal to r omega. ये रिलेशन हमको शो करना है. तो ये लीनियर वेलोसिटी हो गया, ये एंगुलर वेलोसिटी हो गया, और ये हो गया रेडियस. तो v इज इक्वल टू r ओमेगा, ये होता है रिलेशन बिटवीन लीनियर वेलोसिटी एंड एंगुलर वेलोसिटी. फॉर दैट वी हैव टू कंसीडर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन. हम यहाँ पर यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कंसीडर करके v इज इक्वल टू r ओमेगा प्रूव कर सकते हैं. So, consider a body performing uniform circular motion in anti-clockwise direction. डायरेक्शन हमें एंटी क्लॉकवाइज लेना है, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कंसीडर करना है. दिस इज द सर्कुलर पार्ट ऑफ द बॉडी अलॉन्ग विच बॉडी इज परफॉर्मिंग यूसीएम. ओ इज द सेंटर ऑफ सर्कल, ए इज द इनिशियल पोजिशन ऑफ बॉडी, एंड दिस ओए बिकम्स रेडियस. After some time, body moves from A to B. So this OB becomes radius. This arrow shows the anti-clockwise direction. This is angular displacement denoted by delta theta. We have to consider a concept of small time. In a small time, body moves from A to B. This RAB acts as the straight line. So body A से B तक जाएगा, तो arrow B के तरफ लेंगे. Now this is the straight line. So along the straight line, body performing linear displacement, and this linear displacement denoted by delta x. This is the diagrammatic representation. So, what is O? Center of circle. R is the radius of circle. This OA is the radius vector. OB is also radius vector. A is the initial position of body, B is the final position of body, this OA, vector OA, it is called as radius vector when the body is at position A. This vector OB is at position B. In small time, delta T, body moves from point A to point B. So in this case,
आर ए बी एक्स एज अ स्ट्रेट लाइन. रीजन इज दैट बॉडी जब ए से बी पर जाएगा टाइमिंग स्मॉल होने के कारण ये आर्क जो होगा वो स्मॉल पार्ट होगा. एक स्मॉल पार्ट ऑफ द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल इज ए स्ट्रेट लाइन. स्मॉल पार्ट ऑफ सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल इज ए स्ट्रेट लाइन. तो इसका मतलब ए से लेकर बी तक ये आर्क होते हुए स्ट्रेट लाइन है. और स्ट्रेट लाइन अगर है तो बॉडी यहाँ पर परफॉर्म करेगा लीनियर डिस्प्लेसमेंट. सो ए बी is a linear displacement and let us consider this AB is equal to delta x. Here we have to show the relation between linear velocity and angular velocity. So we have to take the concept of linear velocity. Linear velocity is the rate of change of linear displacement with respect to time. This is the definition of linear velocity. Rate of change of linear displacement with respect to time. Linear velocity is v. Here we have to consider the small time concept. So limit delta t tends to 0, यहाँ पर timing small है but it is not equal to 0. और इसी से हम लोग यहाँ पर limit delta t tends to 0 ले रहे हैं. And this v is the rate of change of linear displacement with respect to time. Linear displacement is delta x. So delta x upon delta t. But you know that delta x is equal to r times delta theta. क्योंकि जब angular displacement पढ़ा जाता है तो angular displacement में हम लोग एक formula use करते हैं. This formula is angle is equal to r upon radius. तो यहाँ पर आपको मिलता है angle delta theta is equal to r delta x, मतलब linear displacement और radius r. तो आपको याद है delta x is equal to r times delta theta मिल जाता है. तो इसको हम लोग डेल्टा एक्स को आर टाइम्स डेल्टा टी का सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये फार्मूला बनेगा वी इज इक्वल टू लिमिट एज इट इज रहेगा डेल्टा टी टेंस टू 0 डेल्टा एक्स की जगह पर आर टाइम्स डेल्टा टी का डिवाइडेड बाय ये डेल्टा टी आ गया. नाउ दिस वी इज इक्वल टू मैं आर को बाहर ले लेता हूं तो आपको मिलेगा लिमिट डेल्टा टी टेंस टू 0 और ये बन जाएगा डेल्टा थीटा अपॉन डेल्टा टी. जब हम यहां से लिमिट को हटा देंगे आपका इक्वेशन बनेगा वी इज इक्वल टू आर टाइम्स डी थीटा अपॉन डी टी. बट व्हाट इज डी थीटा अपॉन डी टी? This theta is the angular displacement. The rate of change of angular displacement with respect to time is called as angular velocity. So angular velocity is given by omega. So omega equal to d theta upon dt. This formula becomes v is equal to r times omega. And now this is the relation between linear velocity and angular velocity. तो ये रिलेशन होता है लीनियर वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी के बीच में. इन वेक्टर फॉर्म दिस कैन बी रिटन एज वेक्टर v इज इक्वल टू वेक्टर ओमेगा क्रॉस प्रोडक्ट वेक्टर r. दिस इज द वेक्टर फॉर्म ऑफ रिलेशन बिटवीन लीनियर वेलोसिटी एंड एंगुलर वेलोसिटी. तो हमने यहां पर एक बॉडी कंसीडर किया है जिस बॉडी का मोशन का डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज है. दिस बॉडी इज परफॉर्मिंग यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन अराउंड द सर्कमफेरेंस ऑफ सर्कल
से a की तरफ एरो बताएंगे तो ये बनेगा रेडियस वेक्टर। दिस रेडियस वेक्टर इज डिनोटेड बाय वेक्टर r ob, मतलब b की तरफ जब एरो बताएंगे तो ob ये रेडियस वेक्टर हो जाएगा डिनोटेड बाय वेक्टर r। दो रेडियस वेक्टर सेंटर पर जो एंगल बनाते हैं उसको हम लोग एंगुलर डिस्प्लेसमेंट कहते हैं एंड इट इज डिनोटेड बाय डेल्टा थीटा। यहां पर हम लोग स्मॉल टाइम का केस कंसीडर कर रहे हैं, तो स्मॉल टाइम में a से लेकर b तक जो r का स्ट्रेट लाइन हो जाएगा and this straight line is it is the linear displacement body performing linear displacement denoted by delta x. Linear velocity is the rate of change of linear displacement with respect to time, so we can write v equal to limit delta t tends to 0 delta x upon delta t. But on the basis of angular displacement, concept of angular displacement, or we can say formula angle equal to r upon radius, r equal to angle into radius, r मतलब डेल्टा x होगा, एंगल डेल्टा थीटा होगा और रेडियस r होगा। इस डेल्टा x को यहां पर सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये फार्मूला आपका बनेगा v equal to limit delta t tends to 0 डेल्टा x की जगह पर r डेल्टा थीटा आएगा और डेल्टा t r को बाहर ले लो। r आप बाहर ले लोगे तो आपको मिलेगा लिमिट डेल्टा t tends to 0 डेल्टा थीटा पर डेल्टा t एंड दिस बिकम्स d थीटा पर dt एंड इट इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट with respect to time, this is called angular velocity. So in place of d theta upon dt, we have written omega. So omega equal to d theta upon dt. So v is equal to r omega, and in vector form we can write vector v is equal to vector omega, and this is first for the vector r. The vector rotation in the diagram we can show like this. This is the horizontal circle. मैंने यहाँ पर इसको ओवल शेप में बनाया, मतलब ये हॉरिजॉन्टल सर्कल है। नाउ दिस इज द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ऑफ द बॉडी परफॉर्मिंग यूसीएम। दिस इज सेंटर, दिस इज इनिशियल पोजीशन ऑफ बॉडी। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये रेडियस r हो गया, तो मैं वेक्टर r कर देता हूँ यहाँ पर। एंगुलर वेलोसिटी इज इन अपवर्ड डायरेक्शन, इट इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ फिगर, तो प्लेन ऑफ फिगर हॉरिजॉन्टल है तो एंगुलर वेलोसिटी वर्टिकल। और लीनियर वेलोसिटी इट इज टेंजेंशियल एट अ पॉइंट ऑन द सरफेस ऑफ सर्कल, तो लीनियर वेलोसिटी का डायरेक्शन क्या है। दिस आर द डायग्रामेटिकल, दिस इज द डायग्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ v इक्वल टू r ओमेगा इन व्हिच दिस वेक्टर v दैट मींस डायरेक्शन ऑफ लीनियर वेलोसिटी इट इज टेंजेंशियल टू द सर्कुलर पाथ। ये अब सर्कुलर पाथ को टेंजेंशियल होगा। ओमेगा अकॉर्डिंग टू राइट हैंड थंब रूल इट इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ फिगर, प्लेन ऑफ फिगर इज हॉरिजॉन्टल, सो एंगुलर वेलोसिटी इज वर्टिकल, इट इज वर्टिकली अपवर्ड क्योंकि यहां पर एंटी क्लॉकवाइज है। इफ इट वाज क्लॉकवाइज देन इट इज इन डाउनवर्ड डायरेक्शन एंड दिस इज रेडियस वेक्टर। सो दिस इज अबाउट द रिलेशन बिटवीन लीनियर वेलोसिटी एंड एंगुलर।